أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين لينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون صدق الله العظيم. یہ سورہ توبہ کی آیت نمبر 122 ہے. آیت کا ترجمہ یہ ہے وما کان المؤمنون لینفروا کافا, سارے ایمان والوں کو ایک دم نکل کر نہ کھڑا ہونا چاہیے. تو اس سے پہلے جو ذکر چل رہا تھا آیتوں میں وہ غزوہ تبوک کا ذکر چل رہا تھا. تو کچھ لوگ نہیں گئے تھے, ان پر اللہ کی طرف سے جو ہے غضب اور ان کو جو ہے منافق ڈکلیئر کر دیا گیا. لا تتزر, تم بہانے مت بناؤ, تمہارے دل میں کیا ہم کو معلوم ہوا ہے, تمہیں وہ کفر کر چکے ہو, مطلب قد کفر تم بعد ایمان ایمان تم نے کفر کیا ہے, یہ بالکل صاف صاف ان کو بتا دیا گیا. تو اللہ کے رسول نے نفیر عام یعنی سارے لوگوں کو نکلنے کا حکم دیا تھا, سارے لوگوں کو نکلنے کا, سوا معذور چھوڑ دینا, معذور مجبور لوگوں کو جو ہے نا لنگڑے لولے اندھے سے لوگوں کو چھوڑ دیا تھا. خود اللہ خود نکلے تھے, تو تقریباً 30,000 کا لشکر لے کے جا رہا تھا اللہ کے رسول. تو اس زمانے کی بہت بڑی طاقت تھی قیصر روم, ایک طرف روم تھا ایک طرف ایران تھا. تو یہاں جو ہے قیصر اور کسرا, ایران کا کسرا یہ مشہور بادشاہ تھا اور روم کا قیصر. تو قیصر جب مکہ فتح ہوا تھا, ارے کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طاقت اتنی بڑھ گئی, کیا ہم حملہ کریں گے اب ان پر کر بیٹھے ہوئے. یہ خبر آ کے بولے وہاں کے لوگ, وہاں کے تاجر آ کے بولے اللہ کسی کو ایسا قیصر روم جو ہے انہیں حملہ کرنے والا کہتے. اور پھر جو ہے تمام جو فوجی ہیں ان کو ایک سال کی ایڈوانس تنخواہ دے چکا ہے, فوجی لا کے جو ہے بارڈر پر بٹھا دیا ہے, وہ دیا ہے, ایسا سب خبریں آ گئیں. وہ کیا حملہ کرتا ہے, ہم خود جائیں گے حملہ اس کو حملہ کرنے کے لیے. تو اللہ کے رسول جو ہے بولے سارے لوگوں کو نکلنا ہے. جب بھی اللہ کے رسول نکلتے تھے تو نہیں کہاں جانا نہیں بولتے تھے, معلوم آپ ایک کمانڈر کسی سے کام کرتے تھے, معلوم ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے کے بارے میں جو بہت ساری کتابیں لکھی ہیں نا تحقیق کی, ایک بہترین فوجی کمانڈر کی طرح آپ نے وہی لائی تھی, اللہ تعالیٰ اسی سمجھ آپ کو دیا تھا. ہر آدمی ویسا کرنا بہت مشکل ہے, لیکن جو ہے تو آپ جہاں بھی جانا ہے نہیں بولتے تھے, وہاں جانا نہیں بولتے تھے, راستہ بھی اختیار نہیں کرتے تھے, کچھ راستہ چلے جاتے تھے, جہاں جانا ہے جو عام راستہ ہے راستہ چلے جاتے اللہ کا. لیکن اس مرتبہ آپ نے جو ہے صاف صاف اعلان کر دیا ہمارا مقابلہ قیصر روم سے ہے, پہلی بات. دوسرا سب لوگوں کو نکلنا ہے سوائے معذور اور مجبور لوگوں کے. تو یہ جو ہے سب کے لیے بہت بڑا امتحان تھا. جو مخلص صحابہ تھے وہ تو بالکل تیاری ہو گئے, تھوڑے لوگ ذرا سا کمزور تھے یہ تھے, انہوں نے بولے نہیں جب اللہ کے لیے جائیں تو ہم پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے, ہم بھی تیار ہو گئے, وہ تیار ہو گئے. اب اس کے بعد منافقین کے اندر کچھ لوگ جو ہے جھوٹے بہانے کرتے تھے, جھوٹے بہانے کر کر کے اللہ کیا بولیں, جھوٹے بہانے کر لوں کیا بولنا ہے, ایسا ہے تو اچھا جاؤ. تو اس کے بعد پھر جو ہے کچھ لوگ مخلص ایمان والے تھے لیکن کچھ عذر تھا ان کا, کچھ لوگوں کا, کچھ لوگوں کا عذر نہیں تھا, یہ دیکھو کچھ لوگوں کا عذر تھا کچھ لوگوں کا عذر نہیں تھا. عذر والے آ کے جو عذر نہیں تھا انہوں کو رونے لگے, ولیس الضوفا ولا المرزا ولا الذین لا یجدون, جو کمزور ہیں اندھے لوڑے ان پر کوئی اعتراض ان پر الزام نہیں ہے, ولا الاذا ما اعطوا کے لیتا ہے, کچھ لوگ آ کے رونے لگے اللہ کے رسول ہم کو سوارے تھے ہمارے تیار ہیں. کہاں سے اس وقت ایک تو اتنی بڑی دنیا کی سب سے بڑی طاقت سے مقابلہ, پھر سفر اتنا لمبا ہے, پھر اس کے بعد جو ہے تنگی اور رشوت کا زمانہ ہے, ابھی یہ فتوحات کہاں کھلی, قیصر و کسرا کی حکومت فتح ہونے کے بعد بہت کچھ مال آیا نا, اس کے پہلے کہاں تھے. تو یہ جو ہے ایسے حالات کے اندر اللہ کے سارے لوگوں کو نکلنا چاہیے. تو کچھ لوگ جو ہے ان کی مجبوریاں تھیں, کچھ لوگ بغیر مجبوریوں کے رکے رہے. سورہ توبہ جو کہتے ہیں نا ان کی توبہ بینڈنگ ڈالی گئی, آگ بولے انہوں سچے تھے لوگ مخلص تھے, آ کے بولے کہ جو ہے اللہ کے رسول ہمارا کیا بھی عذر نہیں تھا, ہمیں آ سکتے تھے, ہم جو ہے سستی کا لیسے میں نہیں آئے. دیکھو کتنی سچائی ہونا چاہیے بتائیے صحابہ کے اندر. ہاں اچھا انہوں نے سچ کہہ دیا ہے تو اچھا تمہارا اللہ کا تمہارا معاملہ اللہ کا لے کر تم چاہو اٹھو. تو تین صحابہ ایسا تھے, اس لیے سورہ کا نام سورہ توبہ, ان کی توبہ قبول ہوئی. یہ دیکھو ان کا ذکر سچائی پر آدمی رہا تو اس کا ذکر ہمیشہ کے رہے گا, جھوٹ پر رہا تو ہمیشہ کے لیے جو ہے وہ بالکل بے نام و نشان ہو گئے. منافقین کون پوچھتا ہے, آج وہ صحابہ کرام کا ذکر ہم پڑھتے ہیں,
हमारे लिए इबरत के ये उनके लिए उनके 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 अहवाल में हमारे सबक मिलता है। तो खैर हमारा मौजूद वो नहीं है, लेकिन सिर्फ बता रहा हूँ मैं आपको, मुख्तलिफ़ किस्म के लोग थे। तो अल्लाह के रसूल ने नफीर आम दे रखी थी, तो यहाँ जो है जा रहे थे अल्लाह के रसूल। तो अब यहाँ जो है जो आयत हमारी है हमारे सामने आज है, तो इसमें बात यह आ रही है कि तमाम ही हर वक्त ऐसे हालात नहीं पेश आते। वमा कनल लियल फरूक काफ़, तब जहाद कितनी बड़ी फजीलत हुई, फ़ज़ाइल जहाद कितने ज़्यादा हैं। ईमान के बाद सबसे ज़्यादा फ़ज़ाइल तो जहाद के हैं, क्या करना चाहिए? सारे लोग निकल खड़ना चाहिए, सारे लोग निकल खड़ने की ज़रूरत नहीं है। तो जहाद क्या है? फ़र्ज़ किफ़ाया है। फ़र्ज़ किफ़ाया जैसे कि जनाजा है, जो लोग वहाँ हैं बिल्कुल उनके करीब के लोग उन्हें कर लेते हैं तो ठीक है, फ़र्ज़ किफ़ाया जो है जहाँ लोग अदा कर देते हैं तो ठीक है। वहाँ के लोग नहीं, फिर महल्ले के लोग हैं, महल्ले के लोग नहीं, फिर उसके बाद जो बस्ती के लोग हैं, बस्ती के लोग नहीं, उसके बाद जो है शहर के लोग हैं, उसके बाद उस पूरे उस मुल्क के लोग हैं, उसके बाद पूरी दुनिया के लोग। ग्रेजुअली ऐसा ऐसा चल जाने वाला, पहले फ़र्ज़ किफ़ाया था, फ़र्ज़ैन हो जाएगा उसके बाद। यही सेम कंडीशन जहाद की है। तो यहाँ जो है अच्छा, तो मुसलमानों की दूसरी ज़रूरतें भी, अब मस्जिदें हैं, नमाजों का इंतज़ाम है, मदारिस हैं उनका इंतज़ाम है, हाँ, और दूसरी बहुत सारी मुसलमानों की ज़रूरतें हैं ना भाई। तो सारी ज़रूरतें अपनी जगह हैं, तो वो सारी चीज़ को बंद करके मस्जिदें बंद करो निकलो ऐसा नहीं हो सकता, उधर से बंद करो निकलो ऐसा नहीं हो सकता। तो जो बात की जा रही है कि ममा कानल मुन फ्रू का पास, सारे ईमान वालों को निकल करना खड़ा होना चाहिए। वो एक स्पेशल कंडीशन थी, ऐसी हालत पेश आ गई थी, आज भी पेश आई तो करना चाहिए। मुसलमानों का जो अमीर है आज ये ऐलान कर देता है कि सारे लोगों पर निकलना फ़र्ज है, फ़र्ज है ना, तो निकलना चाहिए, कोई पीछे नहीं रहेगा। लेकिन आम तौर पर जो है जैसा नमाज जनाजा जो है फ़र्ज किफ़ाया है, इस तरह से ये भी फ़र्ज किफ़ाया है। फ़र्ज किफ़ाया तो कंटिन्यू चलता रहेगा, फ़र्ज किफ़ाया कोई मरे तो होता है फ़र्ज किफ़ाया, यहाँ नहीं है। जहाद हमेशा के लिए चलता रहना चाहिए, एक जमात बराबर से अल्लाह के राह में लड़ती रहना चाहिए। ला तज़ालु उम्मती, मेरी उम्मत में जो है फ़िरका एक जमात बराबर लड़ती रहेगी, यहाँ तक कि उम्मत का आखिरी दज्जाल किसी दज्जाल से क़िताल करेगा। तो खैर ये आयत के पीछे बैकग्राउंड कुछ सुना है मैं। तो ये बहुत सारे सहाबा कराम बैठे थे, कब आते हैं हमें जाना, सहाबा कराम तो मुखलिस थे, आने अब कब आते थे हम लोग सब जहाद के लिए निकल करेंगे। तो समझाएगा नहीं, वैसी बात नहीं है। वमा कान अल काफ़, तमाम ईमानों को निकल कर नहीं खड़वाना चाहिए, ज़रूरतें कब, वो अगर अमीन वैसा बोलता है सारे निकलो तो निकलना चाहिए। अब एक समझो 5% लोग गए हैं, काफ़ी नहीं हो रहा है उन्हें, और वो 5% भेजो, और 10% भेजो, 20% भेजो, जब ज़रूरत पड़ती है तो सारे लोग वहाँ से, हत्ता कि नमाज को भी अल्लाह के रसूल देख रहे हैं। जंगे हिसाब के अंदर 3 नमाजें अल्लाह के रसूल खजा हो गई, नमाज तो सबसे बड़ा अमल है कि नहीं? हालात के लिए ऐसे क्या होता बोल सकते हैं? फ़र्ज़ ऐन, बल्कि फ़र्ज़ ऐन नमाज तो फ़र्ज़ ऐन है, नमाज को पेंडिंग कर दिया गया, खुद अल्लाह के रसूल मौजूद हैं, और फिर नमाज एक नमाज है वाला सलात खौफ के नाम से नमाज है, मैदान जंग के अंदर नमाज पढ़ी जाएगी। दुश्मन अगर है तो आधा फौज का आधा हिस्सा दुश्मन से लड़ता रहेगा, आधे लोग क्या करेंगे, नमाज पढ़ेंगे, फिर आधी नमाज पढ़ेंगे वाला के पीछे, 2 रकात वाली नमाज है तो 1 रकात पढ़ेंगे, फिर पीछे हट जाएंगे, अपनी रकात पढ़ लेंगे, दुश्मन से लड़ने चले जाएंगे, फिर दूसरा आधा हिस्सा फौज का आधा हिस्सा आएगा, वो नमाज आधी पढ़ेगा अल्लाह के पीछे, तो अल्लाह के लिए 2 रकातें तो नहीं, 1 रकात पढ़ के बाद उड़ जाएंगे। तो सलात खौफ, तो जंग हिसाब के अंदर सलात खौफ पढ़ने का भी टाइम नहीं मिला। जंग हिसाब जो भी है, तमाम हिसाब पार्टी हिसाब है ना, पार्टियाँ तमाम ही कुरेश गतफान, और फिर जो है बनु कुरेजा, बनु नज़ीर, बनु कुनैका, तमाम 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 पार्टियाँ मिलके जो है एक बार क्या नहीं करना, अभी मुसलमानों को पूरी तरह तबाही कर देना, बस ये निकल कर, उसके बाद इसलिए उसको जंग हिसाब कहा गया है। 40 दिन के 30 दिन बराबर मुहासरा रहा, तो अल्लाह के रसूल ने खंदक खोदी थी, खुद भी खंदक में खोदने अल्लाह के, सब पूरा सब मिट्टी से लड़ गए थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है खुद मौजूद हैं, लेकिन उस वक्त 3 नमाजों को भी पेंडिंग खजा करना पड़ी। तो इन्हें कभी कभी ऐसी हालत आ सकती है। तो खैर यहाँ जो है अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं कि जो है आम तौर पर जो है सारे लोग निकल कर ना खड़े हो जाएं, चंद लोग जाएं। अब अल्लाह के लोग खुद जा रहे हैं तो उनको बोले चलो भाई सब लोग आ जाएं, बोले सब जने जाओ,
नहीं चंद लोग जाना तो है, हमेशा सबको नहीं लेकर गए। जंग बदर ऐसी जो सबसे हम जंग है ना, गज़वे बदर सबसे हम सबसे पहला वही है, किसी को बोले थे अल्लाह के रसूल, ऐलान नहीं कराए, ठहरे ठहरे देखिए नहीं उनका काफिला जा रहा है, वो उनका कुरेश का काफिला जा रहा है, उसको क्या करना चाहिए, उसको रोकना है हम लोग, चलो ठीक है चल लो, जो जो सामने लोग कहते थे लेकर जाकर छोड़ दो। इसलिए लोग बाद में आने के बाद जो जंग बदर तो सब पहले तो फर्स्ट वही है ना, फतवाहत की बुनियाद तो उसी से शुरू हुई। कुछ लोग अफसोस करे अरे क्या ऐसा कैसा, सबको बोले नहीं क्या नहीं, अचानक लेकर चले गए अल्लाह के रसूल, अल्लाह के रसूल तो हम देते हैं, हम आते थे तो ऐसा अल्लाह के रसूल जो है कभी भी यानी हालात के लिए ऐसा करते हैं क्या। तो अब बात ये समझाना ये है कि अल्लाह के रसूल खुद जा रहे हैं तो जो लोग साथ गए, साथ लग कुछ लोग गए, अल्लाह के रसूल नहीं गए अब भेज देते जाओ मुख्तलिफ लोगों को जो है 80 सराया सरियतुन कहते हैं, जिसमें अल्लाह के रसूल दूसरों को भेजे, खुद अब मदीने में रह गए, जिसमें खुद शरीक रहे उसको गजवा कहते हैं। गजवात की तादाद जो है 28, किसी ने 24 लिखी है, किसी ने 28 लिखी है, तो साल में 2-3 मरतबा बराबर अल्लाह के रसूल खुद निकलते थे। तो अब अल्लाह के रसूल के साथ कुछ लोग गए तो अल्लाह के रसूल वहाँ कुछ बोलेंगे नहीं, कुछ बातें सीखेंगे नहीं, साथ जो लोग गए क्या अल्लाह के रसूल बोले क्या ऐसा है, ऐसा ये हालात ऐसे हैं, फलां हैं वो है, कुरान नाजिल होता है वहाँ पर, अहकाम सुनाते हैं आप, तो जो लोग अल्लाह के रसूल के साथ थे वो से बातें सीखते थे, तो सीख कर आए उन्हों, आने के बाद ये जो लोग नहीं सीखे हैं उनको नहीं मालूम, उनको बताना ही उनका फ़र्क है। फिर इसके बाद जो है अल्लाह के लोग खुद नहीं गए, भेज दिए वहाँ से सराय को, भेज दिए लश्कर को, भेज दिए जाओ वहाँ मुकाबला करने के लिए। तो यहाँ कुछ लोग साथ रहे ना, इन्हों अल्लाह के लोग क्या क्या बोले इनकी गैर मौजूदगी के अंदर, बोले बोलते थे ना रोज़ अल्लाह रोज़ कुरान नाज़िल होता है, रोज़ नए नए काम आते हैं, तो ये लोग जो साथ थे यहाँ मुकीम रहकर जो अल्लाह के लोग से बातें सीखे हैं, वो आने के बाद जो मुजाहिदीन आ गए, आने के बाद देखो तुम्हारे रहे हुए अल्लाह के लोग ऐसी बातें बताएं, तो आना आयत का मतलब दोनों तरीके से होता है, जो मतलब सिर्फ इतना सब मिला का मतलब ये होता है कि जो अल्लाह के लोग के साथ रहे हैं, जो तालीमात आपसे सीखे हैं, वो जो लोग नहीं सीखे हैं उनको सिखाना ही उनका फ़र्ज है। क्यों लल्लाहुम यज़रुन, ताकि वो भी जो है जो इस्लाम के ख़िलाफ़ बातें हैं, शरीयत के ख़िलाफ़ बातें, उनसे बचते रहें। तो अबू हियान तौहीद एक बहुत बड़े मुफस्सिर ने लिखी कि ये आयत जो है जिहाद के दरमियान आते ही, ये आयत दरअसल दीन के इल्म के बारे में, दीन के इल्म के बारे में आयत है कि जो है जो लोग अल्लाह के रसूल के साथ साथ थे क्या क्या सीखे उनसे, आके दूसरे लोगों को सिखाओ। फिर अल्लाह के रसूल के साथ जो लोग अल्लाह के रसूल किसी को भेज दिया, यहाँ अल्लाह के मदीने में रह गए, जो लोग साथ हैं अल्लाह के रसूल के वो जो सीखे वो आने वाले उनको बताओ, देखो अल्लाह के रसूल तुम्हें नहीं थे, तुम चले गए थे जहाज में, अल्लाह के रसूल ऐसी बातें बताए हम लोगों। तो दोनों तरफ से मतलब क्या होता है, क्या है जो अल्लाह के रसूल जो तालीम हासिल किए हैं वो समझाना है, इसका मकसद क्या है, लअल्लहुम यहज़रून, ताकि वो भी गैर इस्लामी गैर शरीयी बातों से बचने वाले बन जाएँ। तो सारी मकसद क्या हुआ, दीनी तालीम का असल मकसद क्या है, गैर इस्लामी चीज़ें गैर शरीयी बातों से बचना, पहला वो अहम, गैर शरीयी बातें गैर इस्लामी बातें जो है जो ईमान के ख़िलाफ़ बातें उससे बचना, ये असल मकसद है। तो लफ्ज़ जो इस्तेमाल किया गया है लियतफक्कहू फिद्दीन, ताकि दीन की तरफ समझ पैदा करना है, सिर्फ पढ़ लेना काफ़ी नहीं, दीन का इल्म जो है लोग समझे कि जो है कुरान पढ़े बस, पढ़े तो क्या हो गया, हाफिज़ हो गया है, आलिम हो गया, लेकिन समझ नहीं रखता क्या करते हैं उसको। लफ्ज़ जो इस्तेमाल किया है लियतफक्कहू फिद्दीन, अल्लाह के रसूल के साथ रहकर क्या करना, क्या सीखना है, दीन की समझ पैदा करना है। तो समझ पैदा करने में और इल्म हासिल करने में बहुत बड़ा फ़र्क है कि नहीं, देखो एक आदमी 10 साल सीख के आता है कुछ भी समझ नहीं रहती उसको, हाफिज़ हो क्या है कुछ भी समझ नहीं उसको, हाफिज़ तो हो गया है लेकिन कुरान को समझा नहीं, तो इसलिए क्या फरमाया उनको बनी इसराइल को, मसल लजीन तौरात हमिलुआ का मसल हमारी असफारा, जो लोगों को तौरात का हामिल बनाया गया था, तौरात उन पर लादी गई थी फिर उन्होंने उसका अदा नहीं किया, वो गधे की तरह, कुरान के अल्फाज का मसल जारी है, गधे के पर्दे में क्या रखते रखो, सोना चांदी रखो, मट्टी पत्थर रखो, एक ही चीज़ वैसे ही लोग। तो याद करने के बाद उसका मतलब समझना ज़रूरी है कि नहीं, क्या कह रहे हैं अल्लाह, अल्लाह ताला हमसे क्या चाह रहा है, क्या अल्लाह ये तफक्क हो कि हमें समझ पैदा करना है दीन की। तो दीन का इल्म हासिल करने का मतलब क्या है कि दीन के अंदर समझ पैदा करना है, महज रट लेना
महज पढ़ लेना मत याद कर लेना ये काफ़ी नहीं, याद रखो। तो लोगों ने समझ लिया है कि बस पढ़ ले तो बस, जब याद करे तो बस, अरे याद करे तो काफ़ी नहीं है। तो लफ्ज़ जो इस्तेमाल कुरान इस्तेमाल किया लफ्ज़ ये तफक्कुह फ़ि दीन, दीन की तरफ समझ पैदा करना, तो दीन की समझ अहम चीज़ है। तो इस आयत के अंदर वही बात बयान की जा रही है कि अल्लाह के रसूल की सोहबत में रहकर दीन की समझ पैदा करो। तुम रहे सोहबत में रहे, दीन की समझ ना पैदा हुई तो जो लोगों को नहीं मालूम है उनको अहबत बोलना तुम्हारा फर्ज, तुम्हारा फरीदा। चाहे अल्लाह के रसूल जहाद में गए हैं या जहाद में नहीं गए हैं, चाहे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में बैठे हैं, जहाँ भी जो लोग भी अल्लाह के रसूल के साथ हैं उनका ये फरीज़ा है कि जो दीन की बातें आपसे सीखते हैं, जो दीन की समझ हासिल होती है, वो जो लोग मौजूद नहीं हैं गैर मौजूद लोगों को समझाना। तो मालूम है कि अहम सेंटर क्या है पूरी पूरे आयत का, दीन की समझ पैदा करना। दीन की समझ का सारा मामला बिल्कुल बेकार है। عن معاوية رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يرد الله به يفقه في الدين وإنما أنا قاسم والله يهدي। حضرت معاوية رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اللہ جس شخص بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اس کو دین کی سمجھ عطا کر دیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جس شخص بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اس کو دین کی سمجھ عطا کرتا ہے۔ میں صرف تقسیم کرنے والا ہوں، یعنی جو آ رہا ہے میں بانٹ رہا ہوں، آیتیں نازل ہو رہی ہیں، اللہ وہی بھیج رہا ہے، احادیث میں یہ سب بیان کر رہا ہوں۔ سمجھ دینے والا کون، عمل کی توفیق دینے والا کون؟ اللہ ہی ہے۔ انما انا قاسم واللہ یعطی، دینے والا اللہ ہی ہے۔ پھر اللہ کے نے فرمایا، ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، فقیہ واحد اشد علی الشیطان من الف عابد۔ ایک فقی، عالم نہیں کہا گیا لفظ، فقی کون ہے؟ دین کی سمجھ رکھنے والا ہے۔ انہیں عالم بھی ہو سکتا ہے، نہیں بھی عالم ہو سکتا ہے۔ اب بولے کیسا صاحب؟ ایک شخص جو ہے جو دین کا سمجھ رکھنے والا ہے، اس کی صحبت میں رکھو تو نہ بھی دین کی سمجھ آتی کہ نہیں۔ ایک عالم دین کی سمجھ رکھنے والا عالم ہے، ایک سمجھ نہیں رکھنے والا، دو قسم کے عالم ہے۔ جو دین کی سمجھ رکھنے والا ہے اس کی صحبت میں بیٹھنے کے بعد میں نے سمجھایا تم کو دین ایسا ہے، تم کو سمجھ آ جائے گی۔ پڑھنا ضروری نہیں ہے، یاد رکھو، پڑھنا غیر ضروری نہیں بول رہا ہوں، پڑھنا ضروری نہیں ہے، سمجھ پیدا کرنا ضروری ہے۔ سمجھ کس سے آ سکتی ہے؟ کسی کی صحبت میں رہ کے آ سکتی ہے، کسی کی باتیں سننے سے، کسی کی بیان سننے سے سمجھ آ سکتی ہے آپ، ان کی صحبت میں رہنے سے سمجھ آ سکتی ہے۔ دین کی سمجھ پیدا کرنا ضروری ہے۔ وہ اس کی طرح تو لوگوں کی توجہ نہیں ہے، پڑھ لے جو نہیں پڑھتا، جو نہیں پڑھ لیا تو کیا ہوا بھائی؟ آج پڑھنے والے کہتے ہیں یہود و نصارہ اور غیر مسلمین کیا سب بہت کچھ پڑھتے ہیں، دین کی سمجھ کہاں ہے؟ دین کی سمجھ یہ ہے کہ یہ میں کرنا کیوں میرے لیے ضروری ہے، بولو، اگر نہ کروں تو کیا ہونے والا ہے؟ یہاں ہے دل کی سمجھ، میں ایمان کیوں قبول کروں، میں عمل کیوں کروں، کیا ہے ایک دن مرنے کا ہے، اللہ کے پاس جانا ہے مجھے، ایک دوسری زندگی ہے وہاں جو ہمیشہ رہنے والی زندگی ہے، وہاں کا انجام کے لیے کرنا ہے آدمی کو۔ آخر میں سمجھ کہاں آ جاتی ہے؟ انجام کو دیکھنا، یہ سمجھ ہے۔ مطلب عقل اسی کو کہتے ہیں، عقل کیا ہے؟ عقل کے معنی روکنا، کس کو؟ برے انجام سے روکنے والی چیز کو عقل کہا گیا۔ مطلب عقل یعنی کیا؟ کھڑے کو لگام لگاتے ہیں نہیں، لگام، اس کو عقل کہتے ہیں، لگام لگانے کو عقل کہتے ہیں۔ تو گھوڑا جا کے کھڈے میں پڑتا تو پیچھے لگام کھینچتے رہتے تھے، گھوڑے کو لگام لگا کے کھینچتے رہتے نہیں، آپ کنٹرول کرتے ہیں اس کو۔ تو عقل تمہاری تم کو برے انجام سے بچاتی کیا؟ ہاں بچے تو تمہاری عقل سے ہی عقل ہے۔ حدیث میں یہ لفظ استعمال کیا جائے، عن ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان رجل یکون من اصحاب الصلاۃ والصوم والزکاۃ والحج والعمرۃ حتی ذکر الصیام خیر کلھا ولا یجزی یوم القیامۃ الا بقدر عقلہ۔ عبداللہ بن عمر سے روایت ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ایک شخص نمازیوں میں سے ہو جاتا ہے، بہت نمازی صاحب، اچھا دے لو کیا کرتے ہیں، بہت روزہ دار ہے، بہت نمازی ہے، بہت صدقہ اور خیرات کرنے والا ہے، بہت حج عمرے کرنے والا ہے، اللہ کی اس کے بعد کہتے ہیں تمام ہی نیکیاں کرتا، ایک نیکی نہیں، کون سی نیکی چھوڑا ہے اس نے، میں نے جو بھی نیک عمل ہے، ولا یجزا یوم القیامت الا بقدر عقلہ، لیکن اتنا ہی اجر ملے گا جتنا عقل کی سمجھ رکھتا ہے، دین کی سمجھ رکھتا ہے۔ اتنی نیکیاں کرے گا اتنا صاحب نہیں ملے گا، کتنی عقل رکھ، کتنی سمجھ رکھتا ہے اس کے اندر، سمجھ کتنی اس کی، اس کے مطابق اس کو اجر ملے گا۔ اتنا عمل کرو نہیں، حدیث میں آتا ہے ایک آدمی نماز پڑھتا ہے اس کو نماز کا دسواں حصہ ملتا ہے، ایک نماز اس کو بیسواں حصہ ملتا ہے، ایک آدمی کو پچاسواں ملتا ہے، ایک آدمی جو ہے
एक आदमी की नमाज के ऊपर मार दी जाती है, चल तेरी नमाज कबूल नहीं हो, अब क्या करते हैं बोलो, इतना बड़ा अमल करा था, नमाज सबसे बड़ा अमल नमाज है, उसकी नमाज के ऊपर मार दी जा रही। फ़ैलुल मुसल्लीन, वैल है नमाज पढ़ने वालों के लिए, कुरान कह रहा है और क्या कर रहा है, किसके लिए दिखाने के लिए कर रहा है, अरे युराऊ ना, जो लोग दिखाने के लिए करने वाले उनके लिए क्या है नमाज, फ़ैलुल मुसल्लीन, वैल है नमाज पढ़ने वालों के लिए, कौन जो दिखावा करते हैं, अब बताओ क्या करते हैं। तो दीन की ओवरऑल समझ रखना ये इल्म है, सिर्फ मस पढ़ लेना याद कर लेना रट लेना ये दीन का इल्म नहीं है, बिल्कुल बेफायदा है। हदीस में आता है नवासिल रज़ी अल्लाह तआला क़ाल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल मुतअब्बिदु बिगैर फिक्हिन कल हिमारी फित्ताहून, जो इबादत करने वाला है बगैर समझ के वो गधा है जो जिसको चक्की में जोड़ दिया गया, ताहून गधे को लगा रहे ना चक्कर चक्कर मारने के वास्ते, कौन सा भी गधे को भट्टी में डालते ना चक्कर मारता रहता हो, बस गधे की तरह है वो, जो बगैर समझ की इबादत करने वाला गधे की तरह है, बस वो जो सिर्फ चक्कर मार रहा है कुछ भी फायदा नहीं उसको, बेहासिल है उसका। देखिए आप नमाज पढ़ के आदमी जहन में जाना, ये कौन सी अकलमंदी की बात है। अल्लाह के फरमाते हैं तब वजू बिल्लाह में जुबुल हुजन, गम के कुएं से अल्लाह की पनाह मांगो, कि नया सी लफ्ज़ आया सुने नहीं थी सर, वाह जुबुल हुजन, जुबुल हुजन क्या अल्लाह के आप बोल रहे हैं, जुबुल हुजन जुब कहते हैं ऐसा कुआं जो अंधा है, अंधा कुआं, कुआं रहता कुएं की दीवाने बनी रहती चुप ऐसे खुदे रहते हैं, अभी दीवाने नहीं बना रहते ना, उसको अंधा कुआं कहते हैं। हुजन के माने गम, गम का अंधे कुएं से पनाह मांगो, वो क्या है अल्लाह के रसूल एक नया लफ्ज आया है ना, वादिन फी जहन्नम, ये जहन्नम की वो वादी है कि जहन्नम भी इससे दिन में 400 मरतबा पनाह मांगती है। मैयतुल्लाह या रसूल अल्लाह, इसमें कौन दाखिल होंगे, अल कुर्राउ मुराउ नबी आमालिम, वो दीन का इलम पढ़ने वाले जो दिखाने के लिए अमल करते हैं। अकल है उसे, अरे एक आदमी जो शराब पी के जो है डाका डाल के जहन्नम में जा रहा है, बोलेगा वाजिब है सब जाना उसको, वैसे काम करे, इन्हें क्या करे, अल कुर्राउ दीन का इलम पढ़ने वाले लोग मुराउ नबी आम अपने अमल के लोगों को दिखाते हैं, दिखावा करते हैं, रियाकारी करते हैं अपने अमाल से, इनको भी पहले सबसे पहले उनको दे जाएगा, मतलब जो कुरान के पढ़ने वाले हैं उनको फुस्साक और फुज्जार फासिक यानी शरीयत की नाफरमानी करने वाले लोगों से पहले 2000 साल पहले उनको पहले जाने में ले जाया जाएगा। जो सब मालूम था तू मालूम भी ऐसा करा, तो ये समझ है क्या बोलो उसको, तो दीन की समझ क्या है, बुरे अंजाम से बचना है, तो लोग क्या समझे बस पढ़ लिया बस बच्चे को डाल दे वहाँ से, बच्चा आता है क्या करता है ना, उसे हक की तमीज़ है ना बाकी की तमीज़ है, क्या है वो लम यह ज़रून, हमारे प्रोग्राम में लिखा है लम यह ज़रून, ताकि वो बचते रहें। उलमा का काम क्या है, लोगों को डराना, किससे डराना है, जो बातें गैर से रही हैं गैर से रही बातें फिर डराना है, कर रहे क्या आलिम काम नहीं कर रहे, कल सख्त गिरफ्त होगी उसकी, आलिम के काम क्या है لَأَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ لِيُنذِرُوكُمْ ताकि कौम को डराएं, لِيُنذِرُوا किसका फरीजा, डराने का, डराने का तो अल्लाह की कत, नज़ीर थे वो अल्लाह के रसूल, बशीर भी थे, लेकिन बुरे काम से बचना बुरे अंजाम से बचना ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब बुरे काम से बुरे अंजाम से बच गया लाजिम नतीजा अच्छा ही होगा उसका, और क्या हो? बुरे अंजाम से बच गया आदमी तो इंशाअल्लाह जो है उससे उसका अंजाम अच्छा ही होगा, तो इसलिए बुराई से बचना बहुत ज़रूरी है, इसलिए नज़ीर बशीर भी नहीं घर में नहीं अल्लाह बशीर भी नज़ीर भी जो नेक अमल करने वाले उनको बशारत भी दी अल्लाह के रसूल, और जो गलत काम करने वाले उनको डराया, तो डराना बहुत अहम है ताकि आदमी जो है बुरे गुनाहों से बुरे कामों के अंजाम से बच जाए, कुफर से शिर्क से बच जाएगा तो जन्म से बच जाएगा, जन्म से बच जाएगा तो लाजिमन भी क्या जन्नत में आ जाएगा। जल्ब मनफत फ़ायदा हासिल करना और दफ़ा मुजरत नुकसान से बचना, नुकसान से बचना हम दीन के मामला के अंदर जो है सबसे अहम चीज़ आदमी कुफ्र से बच गया इंशाल्लाह जन्नत में चला जाएगा। सब नेगेटिव बात तो असल चीज़ वही है, आदमी कुफ्र से बचे शिर्क से बचे दो बच गया इंशाल्लाह तबारक अल्लाह उसका खातिमा एंड में जो है गुनाह भी किया वो भी किया है शिर्क अमल नहीं किया है क्या क्या है
कुफ्र शिर्क से बचकर अपने ईमान को लेकर गया। ईमान कब सही होता है? कुफ्र शिर्क छोड़ा तो ईमान सही होता है। क्या होता है? ईमान के अंदर है, कुफ्र में लाया, शिर्क में लाया, सब मैं ईमानदार हूँ समझ लेकर बैठ कहाँ रहता भाई ईमान तेरा, ईमान बाकी नहीं है, तू दीवाना है। तो एक आदमी सारी इबादतें करने वाला हो रहा है, लेकिन कल इतना अजर मिलेगा जितना वो दीन की समझ रखने वाला था। समझे आप? लिकुल शीन इमादुन, हर चीज़ का एक सुतून होता है। दीन का बुनियादी सुतून क्या है? इस पर सारी इमाद खड़ी होती है। फिकह फिद दीन, दीन के अंदर समझ पैदा करना, ये जो है ये है असल, दीन के समझ पैदा करना ये सेंट्रल सुतून है। बस पढ़ लेना काफ़ी नहीं है, रट लेना काफ़ी नहीं है, याद कर लेना काफ़ी नहीं है, मतलब समझे उसका आदमी क्या है, फिर उसके तकाजे क्या हैं पूरा करें। तो हमारे इमाम अबू इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, फिक्र के मैंने क्या है, क्या चीज़ें मुझ पर करना लाजमी है और क्या चीज़ें मुझको छोड़ना लाजमी है, क्यों छोड़ना है और क्यों करना है, ये दोनों बातें मालूम कर लें। क्या डेफिनेट जिंदगी दोनों, क्या चीज़ें मुझ पर करना, हर हर शख्स पर करना लाजमी है और क्यों करना है, और ना करूँ तो क्या अंजाम होने वाला है, क्या चीज़ें मुझे छोड़ना है और क्यों छोड़ना है, और अगर मैं न छोड़ूँ तो क्या बुरा अंजाम होने वाला है। ये फिक्र की डेफिनेशन उनकी है, मालूम है। फिक्र यानी जो सिर्फ मसाइल है, नमाज के मसाइल, रोजी मसाइल, ये नहीं है, दीन की समझ। तो दीन की समझ के बगैर आदमी बिल्कुल बेकार है। शेख अब्दुल कादिर रहमतुल्लाह अलैह, जिनको बड़े पीर करके बोलते हैं, उनका एक वाक़िया कि जो है शैतान जो है आया, रंग बिरंगी जो है लाइटें लेके, वो कुमकुमे लेके आपके पास, देखिए क्या है वाला, अरे अब्दुल कादिर जिलानी, मैं फरिश्ता हूँ करबला, और अच्छा अल्लाह की तरफ से ये पैगाम लेकर आया हूँ कि तुम्हारी इबादत से अल्लाह इतना खुश होगा तुमको अब सब माफ़ हो जाओ। दूसरा कोई आदमी क्या बोलता था वाला, उनकी इबादत देख रहे, किसी किसी इबादत होती थी, क्या करते थे बहुत, अब तो सिल में जाने का मौका नहीं। तो उसके बाद जो है ऐसा तो मुमकिन है समझ लेता था, कोई दूसरा आ जाता था, बोले कि जो है अल्लाह की उनकी इबादत मरते दिन तक माफ़ नहीं, मुझे कैसे माफ़ होती, देखो समझ किसी, अरे बेवकूफ़ बोले फरिश्ता नहीं हो सकता, अल्लाह के रसूल को मरते दम तक कोई इबादत माफ़ नहीं हुई, मुझे कैसे माफ़ हो सकती है, चल शैतान मर दो एकदम, समझो। तो बोले कि अब्दुल कादिर अभी 40 पीरों को मैं धोखा दे के आया हूँ, आप बच गए तो अपने इल्म से, मैं इल्म से नहीं बचा हूँ, अल्लाह की तौफीक से बचा हूँ, अल्लाह की तौफीक ने अल्लाह की जो समझ मुझे दी है उससे बचा हूँ, मैं अपने तरफ से नहीं बचा, ये अल्लाह की तौफीक जो मुझे बचा रही है। तो दीन के अंदर समझ पैदा करना, इसके बारे में बेशुमार हदीसें, अब हमारा वक्त मुख्तसर है इसलिए मैंने चंद हदीसें आपके सामने पेश किया हूँ। तो दीन का इल्म सिर्फ पढ़ लेना, याद कर लेना ये काफ़ी नहीं, बल्कि क्यों करना है, क्या करना है, न करे तो क्या होने वाला है, जो चीज़ें करने की हैं क्या करने की हैं और क्यों करना है, छोड़ने की क्या चीज़ें छोड़ने की, क्यों छोड़ना है, ये सब जानना ज़रूरी है। बस अंधाधुंधा करने वाला गधे की तरह, अंधी धुंधी बात करने वाला गधे की तरह, मेरे अल्फाज हैं, हदीस के अल्फाज हैं, चक्की में चक्की का पार्ट कहते हैं ना, चक्की के पार्ट की तरह जो गधा होता है बस चक्कर काटता रहता है, मालूम नहीं बस काम सिर्फ चक्कर काटना है, कुछ भी नहीं। तो अल्लाह ताला हम सबको दीन की समझ हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।